खांसी होने से क्या है, गले में जो प्रेशर बढ़ता है उसकी वजह से अपने को पेन होता है, उसकी वजह से गले के अंदर सूजन आ जाती है। तो जब खांसी चलती है तो वो गले में सूजन है, उसकी वजह से अपने को दर्द महसूस होता है। तो उसको ठीक करने के लिए अपने को जिस वजह से खांसी हो रही है पहले उसको आप ठीक करेंगे, तब जाके वो गले की समस्या ठीक होगी। तो अगर किसी को URI मतलब रेस्पिरेटरी का इन्फेक्शन है या फेफड़ों में दिक्कत है तो पहले उसका इलाज करवाएं तो गले की समस्या अपने आप ठीक हो जाएगी।